मुनफरिद लबो लहजे के मालिक और रिवायत शिकन शायर जॉन एलिया की 20वीं बरसी आज मनाई जा रही है। जॉन एलिया एक ऐसे मुनफरिद और यगाना शायर हैं जिसका अंदाज न तो पहले गुजरने वाले किसी शायर से मिलता है और न ही बाद में आने वाला कोई शायर उनके लहजे की तकलीद कर सका। वो अपने सिलसिले के आप ही मुज्जिद और आप ही खातिम हैं। जॉन की इनफरादियत ये है कि वो इश्क व मोहब्बत के मौज़ूआत को उर्दू गजल में दोबारा ले आए। मैंने ये तब कहा था वफादार ही रहो, जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका। गम में कभी सुकून रिफाकत न दे सका, जब मेरे सब चराग तमन्ना हवा के हैं। जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं। गजल का रिवायती मतलब बेशक औरतों से बातें करना हो, लेकिन आलमी तहरीक, तरक्की पसंदी, जदीदियत, वजूदियत और कई तरह के इज़्मों के ज़ेर असर जॉन एलिया की नस्ल के बेशतर शायरों के यहाँ ज़ात व कायनात के दूसरे मसाइल हावी हो गए। जॉन एलिया 14 दिसंबर 1931 को अमरोहा के एक इल्मी और अदबी खानदान में पैदा हुए थे। उनके भाई रईस अमरोहवी भी नुमाया शायर थे और उन्होंने जंग अखबार में रोजाना कथा लिखकर शोहरत हासिल की। चांद की पिघली हुई चांदी में आओ कुछ रंगे सुखन खोलेंगे। चांद की पिघली हुई चांदी में आओ कुछ रंगे सुखन खोलेंगे। तुम नहीं बोलते हो मत बोलो, हम भी अब तुमसे नहीं। क्या कहते? जॉन एलिया को इक़्तिदार शिकन, निराजी और बागी कहा जाता है। उनका हुलिया, तर्ज जिंदगी, हद से बढ़ी हुई शराब नोशी और जिंदगी से लाउबाली रवैये भी इसकी गम्माजी होती थी। तुम बनो रंग, तुम बनो खुशबू, हम तो अपने सुखन में ढलते हैं। और इस सुखन में वो यूं ढले कि जैसे बागियाना रवैया उन्होंने दुनिया से अपनाया था वो महबूब से भी इख्तियार कर लिया। मिल रही हो बड़े तपाक के साथ मुझको, यकसर बुला चुकी हो क्या। ये रिवायती गजल के शायर का मफूली शिकस्त खोरदा लहजा नहीं है। ये वो आशिक नहीं है जो महबूब के सामने बिछ बिछ जाता है और उसके एक इशारे पर दिल, कलेजा और जिगर निकालकर सामने धर देता है। महबूब के साथ उनका बेबाकाना उर्दू में बेहद निराला है। ये बेबाकी बाज़ औक़ात जहरियत तक में बदल जाती है। एक शख्स कर रहा है अभी तक वफा का जिक्र, काश इस जुबान दराज का मुंह नोच ले कोई। वॉइस ऑफ नेशन की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।